हेलो फ्रेंड्स, वेलकम। आज हम यहाँ पे IBPS RRB 2025 के जो रिक्रूटमेंट है स्केल 2 और 3 एग्रीकल्चर फील्ड ऑफिसर और मैनेजर, उसके लिए अपन यहाँ पे टॉपिक 3 एनिमल हस्बेंड्री बेसिक के यहाँ पे MCQs कवर कर रहे हैं। ठीक है, हम यहाँ पे अभी MCQ सीरीज स्टार्ट कर चुके हैं क्योंकि एग्जाम के लिए अपने पास कम डे बाकी है अभी, तो उसके हिसाब से अपन ने यहाँ पे MCQs की सीरीज स्टार्ट कर दी है जो आपको इंपॉर्टेंट रहेंगे एग्जाम के लिए। वैसे देखिए, एग्रीकल्चर के लिए शॉर्ट नोट प्लस MCQs PDF भी अवेलेबल है जिसमें 23 चैप्टर 210 यूनिट्स 5000 प्लस MCQs दिए हैं। ठीक है, जिनको भी PDF चाहिए होगी व्हाट्सअप नंबर दिया है, व्हाट्सअप पे मैसेज करके PDF आप परचेस कर सकते हैं। इंपॉर्टेंट PDF है एग्जाम के लिए। और जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि नोटिफिकेशन थ्रू सभी वीडियोस आपको मिल जाए, क्योंकि ये सीरीज जो है टिल एग्जाम तक जो है वो स्टार्ट रहेगी। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं यहाँ पे एनिमल हस्बेंड्री बेसिक के कुछ MCQs। तो देखिए, फर्स्ट है द नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर ऑफ कैटल इज अप्रोक्सीमेटली। गायों का सामान्य शरीर तापमान लगभग कितना होता है? तो देखो ऑप्शन है 99 फ़ारेनहाइट, 101 डिग्री फ़ारेनहाइट, 103 फ़ारेनहाइट एंड 97 डिग्री फ़ारेनहाइट। तो करेक्ट आंसर है सेकंड 101.5 फ़ारेनहाइट। ठीक है, नेक्स्ट सेकंड, द प्राइमरी ऑब्जेक्टिव ऑफ क्रॉस ब्रीडिंग इन कैटल इज टू। गायों में क्रॉस ब्रीडिंग मीन संस्कार प्रजनन का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो देखो ऑप्शन है फर्स्ट इंक्रीज बॉडी साइज ओनली, सेकंड इंप्रूव मिल्क यील्ड एंड एडेप्टेबिलिटी, थर्ड रिड्यूस फीड इनटेक एंड फोर्थ एलिमिनेट इंडिजिनियस ट्रेट कंप्लीटली। तो करेक्ट आंसर है सेकंड इंप्रूव मिल्क यील्ड एंड एडेप्टेबिलिटी, दूध उत्पादन व अनुकूलन क्षमता बढ़ाना, बिकॉज क्रॉस ब्रीडिंग कंबाइन हाई मिल्क यील्ड of exotics with disease resistance and heat tolerance of indigenous breed. Next, third, colostrum should be fed to newborn calves within. नवजात बछड़ों को कोलेस्ट्रॉम मीन्स गाढ़ा पहला दूध कितने समय में पिलाना चाहिए? तो देखो ऑप्शन है फर्स्ट 24 आवर्स, 12 आवर्स, 2 आवर्स, 48 आवर्स। तो करेक्ट आंसर है सेकंड सॉरी थर्ड 2 आवर्स, 2 घंटे में। फर्स्ट 2 आवर्स मीन्स मैक्सिमम एंटीबॉडी एब्जॉर्प्शन। नेक्स्ट फोर्थ, द गेस्टेशन पीरियड ऑफ बफेलो इज अबाउट। भैंस की गर्भावधि लगभग कितनी होती है? तो देखो ऑप्शन है 240 डेज, 250 डेज, 280 डेज, 310 डेज। तो करेक्ट आंसर है फोर 310 डेज। ठीक है, बफेलो गेस्टेशन 310 प्लस माइनस 10 डेज। नेक्स्ट फिफ्थ, विच कैटल ब्रीड इज नोन एज अ मिल्क मशीन ऑफ इंडिया। कौन सी गाय की नस्ल भारत की मिल्क मशीन कहलाती है? तो देखो ऑप्शन है थारपारकर, रेड सिंधी, गिर, सहीवाल। तो करेक्ट आंसर है फोर साहिवाल। सहीवाल इज द हाईएस्ट मिल्किंग इंडिजिनियस ब्रीड। नेक्स्ट सिक्स, द नॉर्मल हीट साइकिल इलेक्ट्रोस साइकिल इन काउ रिपीट एवरी। गायों में सामान्य हीट मींस एस्ट्रोस चक्र कितने दिनों में दोहराता है? तो देखो ऑप्शन है 12 डेज, 21 डेज, 28 डेज, 35 डेज। तो करेक्ट आंसर है यहाँ पे सेकंड 28 डेज, एवरेज 21 डेज एंड रेंज फ्रॉम 18 to 24 डेज। नेक्स्ट सेवन, अ बैलेंस कैटल फीड शुड कंटेन अराउंड। संतुलित पशु आहार में लगभग कितना कच्चा प्रोटीन होना चाहिए? तो देखो ऑप्शन है 2 to 8%, सेकंड 12 to 16%, थर्ड 13 to 35% एंड फोर्थ 40% फाइबर। तो करेक्ट आंसर है सेकंड 12 to 16%। ओके, डेयरी कैटल फीड नीड टू 14 to 60% प्रोटीन। ओके, नेक्स्ट एट, विच मिनरल इफिशियंसी कॉज मिल्क फीवर इन डेयरी काउ। दूध गायों में मिल्क फीवर किस खनिज की कमी से होता है? तो देखो ऑप्शन है फर्स्ट मैग्नीशियम, कैल्शियम, सोडियम, पोटेशियम। तो करेक्ट आंसर है सेकंड कैल्शियम। ठीक है, हाइपोकैलमेसिया आफ्टर कैल्विंग। ओके, नेक्स्ट नाइन, आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन AI शुड बी डन। कृत्रिम गर्भधारण कब करना चाहिए? तो देखो ऑप्शन है फर्स्ट 10 to 12 आवर आफ्टर हीट डिटेक्शन, सेकंड इमीडिएटली आफ्टर हीट, थर्ड 24 आवर हीट आफ्टर हीट एंड फोर्थ बिफोर हीट। तो करेक्ट आंसर है फर्स्ट 12 to 12 आवर्स आफ्टर हीट डिटेक्शन, हीट दिखने के 10 से 12 घंटे बाद, दैट इज AM/PM रूल्स। ओके, नेक्स्ट टेंथ, मेन पर्पज ऑफ डिवॉर्मिंग कैटल इज टू। पशुओं में डिवॉर्मिंग देने का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो देखो ऑप्शन है फर्स्ट इंप्रूव स्किन शाइन, सेकंड रिड्यूस फीड कॉस्ट,
थर्ड, इंक्रीज न्यूट्रिएंट एब्जॉर्प्शन एंड ग्रोथ, एंड फोर्थ, कंट्रोल ट्रिक एंड फाइल्स। तो करेक्ट आंसर है थर्ड, इंक्रीज न्यूट्रिएंट एब्जॉर्प्शन एंड ग्रोथ, पोषक तत्व व अवशोषण व वृद्धि बढ़ाना, बिकॉज इंटरनल पैरासाइट्स रिड्यूस डाइजेशन, दैट इज डीवॉर्मिंग, इंप्रूव हेल्थ। वैसे देखिए, फाइनेंशियल एंड बैंकिंग अवेयरनेस के लिए शॉर्ट नोट प्लस एमसीक्यूज पीडीएफ भी अवेलेबल है। जिनको भी पीडीएफ चाहिए होगा, व्हाट्सएप नंबर दिया है, व्हाट्सएप पे मैसेज करके पीडीएफ आप परचेस कर सकते हैं। नेक्स्ट 11th, बेस्ट इंडिकेटर ऑफ हीट इन बफेलोज, भैंसों में हीट का सबसे विश्वसनीय संकेत कौन सा है? देखो ऑप्शन है, फर्स्ट बेलोइंग, वेलुअस स्वेलिंग, क्लियर मस्को डिस्चार्ज एंड जंपिंग ओवर एनिमल। तो करेक्ट आंसर है यहाँ पे थर्ड, क्लियर मस्कोस डिस्चार्ज, साफ स्प्लेशलेस स्राव, बिकॉज साइलेंट हीट इज अ कॉमन, सो मस्कोस डिस्चार्ज इज रिलायबल। नेक्स्ट 12, मैटिस्ट इन डेयरी काउ इज प्राइमरी कॉज बाय, दूध गायों में मास्टाइज का मुख्य कारण क्या है? तो देखो ऑप्शन है, फर्स्ट विटामिन डिफिशियंसी, सेकंड बैक्टीरियल इन्फेक्शन, थर्ड हीट स्ट्रेस एंड फोर्थ फीड इम्बैलेंस। तो करेक्ट आंसर है सेकंड, बैक्टीरियल इन्फेक्शन, बैक्टीरियल संक्रमण, बिकॉज इट कॉज बाय स्ट्रेप एंड ई कोली। नेक्स्ट 13, बफेलो ब्रीड नोन फॉर हाई फैट मिल्क, कौन सी भैंस की नस्ल अधिक वसा परसेंट वाले दूध के लिए प्रसिद्ध है? तो देखो ऑप्शन है, मुर्रा, मिशाना, जाफरबादी एंड सुरती। तो करेक्ट आंसर है फर्स्ट, मुर्रा। मुर्रा मिल्क फैट एट 7 to 8%। नेक्स्ट 14, रफेज रेफर्स टू फीड दैट, रफेज किस प्रकार के आकार को कहते हैं? तो देखो ऑप्शन है, फर्स्ट हाई प्रोटीन, हाईली डाइजेस्टेबल, हाई फाइबर एंड कॉस्टली। तो करेक्ट आंसर है थर्ड, हाई फाइबर, उच्च रेशा, बिकॉज रफेज मीन्स ग्रेटर देन 80% क्रूड फाइबर। नेक्स्ट 15, बेस्ट मेथड ऑफ फॉर आइडेंटिफाइंग एनिमल ऑन लार्ज डेयरी फार्म, बड़े डेयरी फार्मों में पशुओं की पहचान का सबसे अच्छा तरीका कौन सा है? तो देखो ऑप्शन है, फर्स्ट टैटोइंग, ब्रांडिंग, ईयर टैगिंग एंड पेंटिंग नंबर्स। तो करेक्ट आंसर है थर्ड, ईयर टैगिंग, कान में टैग लगाना, बिकॉज ईयर टैग आर द इकोनॉमिकल, प्रैक्टिकल एंड वाइडली यूज्ड। वैसे देखिए, आरआरबी के लिए कंप्यूटर अवेयरनेस, एग्रीकल्चर एंड फाइनेंशियल अवेयरनेस की पीडीएफ अवेलेबल है। जिनको भी पीडीएफ चाहिए होगी, व्हाट्सएप नंबर दिया है, व्हाट्सएप पे मैसेज करके पीडीएफ आप परचेस कर सकते हैं। जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, वो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, ताकि नोटिफिकेशन थ्रू सभी वीडियोस आपको मिल जाए। तब तक के लिए धन्यवाद।